फ्रेंड्स, आपकी कार में भी है इंजन स्लज प्रॉब्लम। तो ये स्लज प्रॉब्लम आप भी देख सकते हैं किस टाइप से इंजन के अंदर स्लज जम जाती है, ऑयल जम जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही मेजर प्रॉब्लम है और इससे इंजन की साउंड पे फ़र्क पड़ जाता है फ्रेंड्स। इंजन की साउंड भी चेंज हो जाती है और ये इंजन की साउंड मैं आपको सुना रहा हूँ, देखिए आप।